हे गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो कल मैं गई नहीं थी और आज जा रही हूँ, पर आज भी बहुत बारिश है। तो फिर मैंने सिंपल सा अपना लुक रखा है, क्योंकि बारिश में तो क्या ही पहन के जाए, ख़राब हो जाएंगे कपड़े, है ना। इसीलिए फिर मैंने मेरा सिंपल सा लुक रखा है। और चलते हैं वहाँ पे भी, देखते हैं कमी होगी पब्लिक, क्योंकि बारिश ही बहुत है, रुक ही नहीं रही है। मैं 2 बार बाहर गई ना, दोनों बार भीग के आई हूँ। अभी वापस जा रही हूँ, अभी देखते हैं बारिश क्या करती है। फाइनली हम लोग निकल चुके हैं गंगा खेलने के लिए। और आज भी बारिश है, बट इतनी नहीं है जितनी कल थी। तो कल हम इसलिए नहीं गए थे कि कल बहुत बारिश थी और पब्लिक भी नहीं थी, तो कोई फायदा नहीं था और आराम कर लिए थे, थक बाद गए थे। तो इसलिए हम कल नहीं गए थे। और कल हमारे फ्रेंड में से कोई भी नहीं गया था, इसलिए फिर कोई मज़ा नहीं आता। फ्रेंड बिना क्या मज़ा आएगा। आज हम लोग जा रहे हैं और अभी इंद्रदेव से एक ही क्या बोलते हैं उसको, भूल गया। तो आप देख सकते हो पूरा मौसम, ठंडा मौसम है और ठंडी भी लग रही है। रियल बताऊँ तो देखो कैसे जा रहे हैं, ठंडी लग रही है हमको। और ऐसा है पूरा भीगा भीगा रास्ता, हर जगह पानी भरा है। नवरात्रि में तो यार ऐसा नहीं होना चाहिए, बारिश नहीं जानी चाहिए, और आए तो भी इतनी नहीं आनी चाहिए कि पूरी नहीं होती जाए ऐसा। तो मेरे सारे फ्रेंड्स पहुंच चुके हैं, हम तो ऑलवेज रेडी जाते हैं। हमें मिलते हैं उनसे आगे जाके। ये देखो हर जगह पानी पानी, इसलिए हम आज सिंपल लुक में आए हैं, क्योंकि कपड़े भी ख़राब ना हो और हम कंफर्टेबल भी रहे। बारिश भी आ जाए तो कोई ना, ऐसा पब्लिक है कि नहीं वहाँ जाके बताते हैं। चलो मिलते हैं। अभी याद आया कि इंद्रदेव से एक ही रिक्वेस्ट है कि अपने 2-3 दिन बाद बारिश मत गिरे, और ना गिरा है लापा चुप। और बस ये बारिश नहीं गिरे तो कल हमारा मस्त वाला लुक आएगा। पर बारिश जो गिर गए तो मूड बिगड़ जाता है। कल भी ऐसा ही हुआ था, इसलिए हम सोच रहे थे। तो प्लीज़ बारिश तुम मत आ, 2-3 दिन मत आ, कहीं और चले जा, फिर आना वापस। और रोज़ बरसना, कितना बरसना हो तो 2-3 दिन तो रुक जा, मान जा।
ड्राइवर आया है वो पहले वाला तो जानू चला रही है स्कूटी और पीछे मंचली और उसके पीछे मैं और ये हमारे कपल्स जा रहे हैं बहुत धीरे धीरे पलट गई ये कौन गया व्रत करें पिंक शर्ट पिंक इसका मैचिंग मैचिंग पीने का शाम सुन रास्ता गाइस तो हम गरबा खेल के आ गए और हम भीग भी गए क्योंकि बारिश चालू हो